मुझे प्रॉब्लम हुई कि खांसी में ब्लड आना शुरू हो गया। मैं इमीडिएटली इमरजेंसी में हीलिंग हॉस्पिटल चंडीगढ़ में आया। डॉक्टर प्रीति के लीडरशिप के अंदर मेरा बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट हुआ। आई एम कम्प्लीटली नॉर्मल नाउ। मेरा नाम प्रदीप कुमार जैन है, जो मैं चंडीगढ़ का रहने वाला हूँ। 11 तारीख को मुझे प्रॉब्लम हुई कि खांसी में ब्लड आना शुरू हो गया, क्योंकि मेरी वाइफ ने यहाँ पे पहले ही ट्रीटमेंट लिया था। इसलिए मैं इमीडिएटली इमरजेंसी में हीलिंग हॉस्पिटल चंडीगढ़ में आया। और जो है यहाँ पे जो भी डॉक्टर इमरजेंसी में थे, उन्होंने मेरा हालत देखी और उन्होंने मेरे को एडमिट होने के लिए बोला। और जो ड्यूटी पे डॉक्टर थे, उन्होंने डॉक्टर प्रीति, जो कि लंग्स की डॉक्टर हैं, उनसे कांटेक्ट किया और जो है मेरे को इमीडिएटली इमरजेंसी में एडमिट करके प्राइवेट रूम में मैंने दाखिला लिया। वहाँ पर बहुत ही नीट एंड क्लीन रूम था। वहाँ पे डॉक्टर प्रीति के लीडरशिप के अंदर मेरा बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट हुआ। और वहाँ पे जितना भी स्टाफ, नर्सिंग, केयर टेकिंग, कोई भी सफाई कर्मचारी, सब ने मेरा बहुत ही ध्यान रखा, जिसके लिए कि मैं हीलिंग हॉस्पिटल का लाइफ लॉन्ग बहुत ही धन्यवादी हूँ। और आखिर में आज जो है मैं डॉक्टर प्रीति को दिखाया। आई एम कम्प्लीटली नॉर्मल नाउ और आई एम थैंकफुल टू हीलिंग हॉस्पिटल एज वेल एज टू डॉक्टर प्रीति एंड ऑल हर स्टाफ। और मैं सभी से निवेदन करूँगा, किसी की भी लंग्स की प्रॉब्लम हो तो वो किसी भी समय हीलिंग हॉस्पिटल सेक्टर 34 में डॉक्टर प्रीति से आके संपर्क करें। धन्यवाद।